नमस्कार दोस्तों, आज हम अंजीर और जैतून दोनों को किस तरह से खाया जाए, किस तरह से इसका सेवन किया जाए, जिसकी वजह से आपके सर्दी खांसी ज़ुकाम से आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। सीने का दर्द, दिल की धड़कन तेज़ हो जाना, सर्दी खांसी ज़ुकाम जो आजकल सबसे ज़्यादा संक्रमण चल रहा है, तो दोस्तों जैतून और अंजीर के इस्तेमाल से इन रोगों को ख़त्म करेंगे जड़ से, क्योंकि ये दोनों बहुत ही नेचुरल और प्राकृतिक प्रोडक्ट हैं। दोनों ही गर्म प्रवृत्ति के, गर्म तासीर के पदार्थ हैं। तो इसका सेवन कीजिए। किस तरह से सेवन करना है पूरी वीडियो को एंड तक देखती रहिएगा। अगर आप थोड़ा सा मिस करेंगे तो थोड़ी सी आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, तो वीडियो को एंड तक देखती रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी से। पहले हम बात करते हैं जैतून के फ़ायदों के बारे में, क्योंकि जैतून का जो तेल है वो एक स्वास्थ्यवर्धक तेल है। इसका उपयोग कई तरह की बीमारियों में लाभदायक होता है। साथ ही त्वचा संबंधी समस्याओं और खूबसूरती बढ़ाने के लिए भी खूब प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ जैतून के तेल में फैटी एसिड की पर्याप्त मात्रा होती है, जो हृदय रोग के खतरों को कम करती है। सीने की जो जलन है, धड़कन तेज़ हो जाना, उसमें फ़ायदेमंद। मधुमेह यानी शुगर के रोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद और लाभदायक है जैतून का तेल। शरीर में शुगर की मात्रा को संतुलित बनाए रखने में इसकी खास भूमिका होती है, इसलिए आहार में भी इसका तेल का प्रयोग किया जाता है। और साथ ही साथ इसमें संतृप्त वसा की मात्रा कम होती है, जिससे शरीर में कोलेस्ट्रॉल, जो एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल की मात्रा है, उसको कम करने और संतुलित बनाए रखने में मदद करेगा जैतून का तेल। जैतून के तेल के इस्तेमाल से हृदय घात का खतरा यानी कि सीने के दौरे का खतरा भी काफ़ी कम हो जाता है। ये दो जैतून के फ़ायदे। अब हम आपको अंजीर के फ़ायदे बताते हैं। ताज़े अंजीर खाकर ऊपर से दूध पीने से अत्यंत शक्तिवर्धक और वीर्यवर्धक ताकत मिलती है। ये मर्दों के लिए काफ़ी ताकतवर चीज़ है अंजीर, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। और इसके हम फ़ायदे जानते हैं, फिर एंड में हम दोनों का सेवन करने का तरीका और उससे सर्दी खांसी जुकाम खत्म करने का समाधान बताएंगे। अंजीर को मिश्री के साथ लगातार 1 सप्ताह सेवन करने से खून के विकार नष्ट हो जाते हैं, गंदे खून के बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं। मधुमेह यानी कि शुगर में अन्य फलों की तुलना में अंजीर का सेवन विशेष और लाभकारी होता है। यदि किसी प्रकार का बाहरी पदार्थ यदि पेट में चला जाए तो उसे निकलने के लिए अंजीर को अधिक मात्रा में सेवन करना उपयोगी होता है। और साथ ही साथ अंजीर दमे अस्थमा की बीमारी में काले सूखे अंजीर का सेवन बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है, यानी कि दमे अस्थमा की बीमारी में सूखे काले अंजीर खाने से आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा ये क्षय रोग यानी टीबी में कफ की उत्पत्ति रोकने, यानी जो कफ हो जाता है टीबी के दौरान, उसको ख़त्म करता है ताज़े अंजीर। उसका फ़ायदा यही है। इसके अलावा श्वेत प्रदर में भी इसका उपयोग गुणकारी है। किसी भी प्रकार के बुखार में, खासकर पेट की खराबी से होने वाले बुखार में अंजीर का सेवन बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। बुखार में भी इसका सेवन किया जा सकता है। तो दोस्तों ये थे अंजीर और जैतून के कुछ फ़ायदे जो हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताए। अब हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आपकी सर्दी खांसी जुकाम बुखार को ख़त्म कर सकते हैं अंजीर और जैतून के। दोस्तों आपको करना क्या है, डेली सुबह 3 अंजीर खाना है, सूखे अंजीर 3 डेली सुबह इसका सेवन करना है। इससे आपको दिल के दौरे, बुखार, जुकाम, सर्दी, क्योंकि इसकी प्रवृत्ति गर्म होती है, इसका सेवन करना है। और साथ ही साथ जैतून का जो तेल होता है उसकी ऑयल यानी उसके तेल को अपने नाक में लगाकर सूंघना है रात के दौरान। जी हाँ दोस्तों, रात में सोने से पहले डेली जैतून के तेल को नाक में लगाकर सूंघे, इससे आपकी सर्दी खांसी जुकाम खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों ये थे बेहतरीन तरीके, यानी आपको अंजीर को 3 डेली खाना है, आप चाहें तो 4 ले सकते हैं, बच्चा है बच्चे को भी दे सकते हैं। और जैतून को डेली नाक उसको सूंघे, उसको लगाएं, उसके सूंघने से सर्दी खांसी जुकाम के बैक्टीरिया खत्म हो जाएंगे पूरी तरह से। और यही नहीं, सर्दी खांसी जुकाम के साथ साथ जो संक्रमित गंदे जरासीम वायरस जो हमारे जिस्म के अंदर मौजूद रहते हैं वो अंजीर और जैतून खत्म करता है। तो ये बेस्ट तरीका रहेगा सर्दी खांसी जुकाम को खत्म करने का, क्योंकि इसकी प्रवृत्ति होती है गर्म, यानी जो दोनों पदार्थ हैं वो गर्म मुल्कों में ही ज़्यादा पैदा होते हैं। अंजीर भी गर्म होता है और जैतून का तेल भी गर्म होता है। तो इसका सेवन करें। तरीका बड़ा आसान और साधारण बताया गया है। डेली सुबह 3 अंजीर खाएं और जैतून के तेल को रात को सोने से पहले सूंघ लें। ये दोनों ही तेल बड़े प्यारे, ये दोनों ही पदार्थ बड़े आयुर्वेदिक पद्धति के अनुसार सबसे बेस्ट तरीके, ये दोनों ही पदार्थ नेचुरल और हर्बल और प्राकृतिक पदार्थ हैं। इसका सेवन करें और इससे होने वाले फ़ायदों का लाभ उठाएं और अपने सर्दी खांसी जुकाम को ख़त्म करने मेडिकल की दवाएं तो आप लेंगे ही, लेकिन इसका भी आप सेवन करेंगे तो आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, क्योंकि ये प्योर आयुर्वेदिक 100% नो साइड इफेक्ट वाले पदार्थ हैं। इसका सेवन करें। तो दोस्तों आपको जानकारी किसी लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ से विदा लेते हैं। नेक्स्ट टाइम आपके साथ एक नई वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने आसपास अपना वातावरण अच्छा रखें, अपने आप को भी स्वस्थ रखें, सुरक्षित रखें, साफ सफाई का ख्याल रखें। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपको जो कुछ सुझाव हैं हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों, करीबी मित्र, रिश्तेदारों में। सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों नेक्स्ट टाइम आपके साथ जल्द मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।